Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the most beneficent and merciful, I welcome you all in today's session. Today we are going to talk about a very important topic, and that is the business vision, mission, and the values. These are the three things which provide an organization the direction to proceed in the future. And it also helps in establishing stakeholder relationship, as well as it sets the tone for the organizational culture, the commitment of the employees, the engagement with the customers, and the rest of the stakeholders get involved with the organization when they are provided with particular direction, which are discussed in the context of vision, mission, and values. So first of all, we start our discussion with strategic vision, which is talking about the future. That is the first task of strategic management, that you should be knowing that how you are going to progress in the future. It involves strategic thinking. Now, that is the most important thing, that you have to have a critical review of your past to think about the future. You need to know your current situation, your current business position. You need to know your industry, your products and services. You need to know the competition. You need to know that how your stakeholders are responding to the organization. And in the light of all these things, you start planning for the future. And for the future, you again have to be very much specific that what exactly you need to come up with. So developing a strategic vision, which is the first task of strategic management. It involves thinking strategically about the firm's future business plans. And specifically, it says where to go, that what you would like to become in the future. Is major tasks involved hain. They are talking about creating a roadmap of the future. By the expression of roadmap, we mean to say that it's not only just the direction that you should be clear about. Aapko aapke milestones ka bhi pata hona chahiye. Aapko aapke benchmarks ka bhi pata hona chahiye. Aapko us direction ki taraf develop karte waqt un tamam conditions and constraints ka bhi pata hona chahiye jo future mein aapke development mein hail ho sakte hain. Number two, deciding future business position to stake out. Supposedly, aap pehle as market follower operate kar rahe ho industry mein, aur uske baad aapne plan kiya ki ab aap market leader ki position mein aana chahte ho. So you need to know ke how you would be positioned among all the stakeholders in the industry, in a national market, in a global perspective, in the future. The next point is providing long-term direction. And in this context, hum jo vision statement apni develop karenge, ye vision statement mukhtasar arse ke liye nahi honi chahiye.
आपका जो होराइजन ऑफ टाइम हो वो आपका 3 साल, 5 साल, 10 साल, 25 साल, इट ऑल डिपेंड्स कि आप कितना फ्यूचरिस्टिक होकर सोच सकते हो, आपकी इंडस्ट्री में कितनी अनसर्टेनिटी और सर्टेनिटी लेवल है, आपको किन रिस्क्स का एक्सपोजर है, आपका विजन स्टेटमेंट जो हो वो लॉन्ग टर्म डायरेक्शन वाला होना चाहिए। उसके बाद द लास्ट पॉइंट ऑन द स्लाइड इज कि जब हम एक विजन स्टेटमेंट के बारे में सोच रहे हैं तो दैट विजन स्टेटमेंट इज बेसिकली गोइंग टू प्रोवाइड द फर्म विद अ स्ट्रॉन्ग आइडेंटिटी। वो आपकी एक शनाख्त बन जाएगी, एक ऐसी शनाख्त जिस शनाख्त से आपके सब स्टेक होल्डर्स वो आपको पहचानेंगे, आपके एम्प्लॉइज को भी पता होगा कि उनकी फ्यूचर डायरेक्शन क्या है और वो अपनी सारी एफर्ट क्यों वहां पर पुट कर रहे हैं, आपके कस्टमर्स को भी पता होगा कि अगर वो एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ अपना रिलेशनशिप बना रहे हैं उसकी प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज परचेज करके, तो वो उस रिलेशनशिप से क्या बेनिफिट ड्राइव कर सकते हैं फॉर द फ्यूचर। इसी के साथ साथ आपके जो दीगर रेगुलेटरी बॉडीज हैं, आपकी इंडस्ट्री के ओवरऑल जो स्टेक होल्डर्स हैं, गवर्नमेंट है, वो सब भी एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ अपनी वाबस्तगी को इस्टैब्लिश कर सकते हैं अगर उन सबको इस बात का पता हो कि आप फ्यूचर में क्या करना चाहते हो, आपके इरादे क्या हैं, ताकि आपके साथ एक स्ट्रॉन्ग आइडेंटिटी बनाकर एथिकल ग्राउंड्स पर बेस्ड वो बेनिफिट्स जो हैं ड्राइव कर सकें। अब जब आपने एक ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रेटेजिक विजन के बारे में सोचना होगा तो इन क्वेश्चंस को जहन में रखिए। सबसे पहला क्वेश्चन है कि व्हाट चेंजेस आर अकरिंग इन द मार्केट अरीना। सबसे पहले तो आपको यह पता हो कि आपकी मार्केट में, आपकी इंडस्ट्री में क्या तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं, सोशियो कल्चरली, टेक्नोलॉजिकली, इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली, कंपटीशन में क्या तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं, कस्टमर के नीड वांट्स में क्या तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं। तो बेसिकली आपको अपनी मार्केट के बारे में पूरा अंदाजा होना चाहिए कि आपकी मार्केट की टोन इस वक्त वो क्या है। आगे वो कह रहा है कि वेयर वी ऑपरेट एंड व्हाट इंप्लीकेशंस डू दोस चेंजेस हैव टू हैव फॉर अवर फ्यूचर डायरेक्शन। ठीक है, और साथ ही साथ ये भी देखा जाए कि आप जिस भी मार्केट में, जिस भी इंडस्ट्री में ऑपरेट कर रहे हो, आइंदा माली सालों में वहां पर क्या क्या तब्दीलियां वरूनुमा हो सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने एक मार्केट में मोनोपोलिस्टिकली अपना काम शुरू किया, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम वहां पे कंपटीशन बढ़ जाता है, आप मोनोपोली सिचुएशन से निकलकर डायोपोली, ओलिगोपोली, परफेक्ट कंपटीशन की तरफ जा रहे हो, तो जो जो मार्केट मोनोपोली से परफेक्ट कंपटीशन की तरफ डेवलप करेगी तो ऑब्वियसली आपकी फ्यूचर डायरेक्शन, फ्यूचर इंप्लीकेशंस वो सब की सब तब्दील हो रही हैं, आपके प्रॉफिट्स चेंज हो रहे हैं, आपके सेल्स वॉल्यूम चेंज हो रहे हैं, कस्टमर की ओरिएंटेशन तब्दील हो रही है, मार्केट में सप्लाई ऑफ प्रोडक्ट एंड सर्विसेज तब्दील हो रही हैं। सो इन तमाम चीजों को अपने विजन स्टेटमेंट में, अपने विजन में मद्देनजर रखना वो जरूरी है। सेकेंड पॉइंट, व्हाट न्यू और डिफरेंट कस्टमर नीड्स शुड वी बी मूविंग टू सेटिस्फाई। हो सकता है कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स होने की वजह से, कस्टमर के पास इंटरनेट फैसिलिटी होने की वजह से उसकी नीड्स वांट्स में तब्दीलियां आ रही हैं, उसके पास ज्यादा प्रोडक्ट कंपैरिजंस अवेलेबल हैं, उसके पास ज्यादा सर्विस कंपैरिजंस अवेलेबल हैं, उसकी ओरिएंटेशन, उसका मार्केट नॉलेज, उसकी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज नॉलेज अब वो एक खास लेवल से ज्यादा है। सो उस सूरत में हमें यह देखना होगा कि कस्टमर के बदलते हुए तकाजों के मुताबिक हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन को, अपनी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को कैसे बैलेंस कर सकते हैं। द थर्ड थिंग इज दैट व्हाट न्यू और डिफरेंट बायर सेगमेंट्स शुड वी बी कंसंट्रेटिंग ऑन। आप लोगों ने मार्केटिंग में पढ़ा होगा
कि आप मार्केट को डिफरेंट सेगमेंट्स में डिवाइड करते हो, उसमें जियोग्राफिक, साइकोग्राफिक, बिहेवियोरल, डेमोग्राफिक, ये डिफरेंट आपके पास सेगमेंटेशन रूल्स होते हैं। और ये सेगमेंटेशन रूल्स जो हम बना रहे हैं, जियोग्राफिक, डेमोग्राफिक, डेमोग्राफिक, साइकोग्राफिक, ये तमाम रूल्स हम बनाते हैं कंज्यूमर मार्केट्स के लिए। लेकिन जब आप इंडस्ट्रियल मार्केट की बात करोगे जिसमें बिजनेस टू बिजनेस ट्रांजैक्शंस हो रही होंगी, तो उस सूरत में आपकी मार्केट सेगमेंटेशन थोड़ी सी डिफरेंट होती है। फॉर एग्जांपल, उसमें हम ये देखते हैं कि वॉल्यूम ऑफ परचेज कितना है, उसमें हम ये देखते हैं कि मार्केट सिचुएशन कैसी है। सो बायर सेगमेंटेशंस हो सकता है कि वक्त के साथ वो तब्दील हो रही हो। पहले जिस टारगेट सेगमेंट को आप लेकर चल रहे थे, फ्यूचर में उस सेगमेंट मार्केट को अब आपको तब्दील करना पड़ रहा है। आपको नई प्रोडक्ट किसी नए सेगमेंट के लिए डिजाइन करना चाहते हो, आपकी नई सर्विस जो है वो किसी और सेगमेंट के लिए डिजाइन करना चाहते हो, तो उस सूरत में आपको फ्यूचरिस्टिक होकर सोचना पड़ेगा कि मार्केट में क्या क्या तब्दीलियां, मार्केट कंसंट्रेशन के हवाले से भी, कस्टमर नीड्स वॉन्ट्स के हवाले से भी, और सेगमेंटेशन के हवाले से भी वो रूनुमा हो रही हैं। फोर्थ पॉइंट में कहता है कि व्हाट न्यू जियोग्राफिक और प्रोडक्ट मार्केट्स शुड वी बी परसुइंग। हो सकता है कि इन द फ्यूचर आप लोकल एनवायरमेंट से निकलकर रीजनल, फिर नेशनल, इंटरनेशनल, मल्टीनेशनल, ग्लोबल परस्पेक्टिव में ऑपरेट करना चाहते हो, तो आपको ये भी देखना पड़ेगा कि फ्यूचर प्लानिंग के अंदर आप किन किन न्यू मार्केट्स को एक्सप्लोर करना चाहते हो, और ऑब्वियसली उन मार्केट की सिचुएशंस को भी एनालाइज करना वो आपके लिए जरूरी होगा। उन तमाम मार्केट्स में आपके लिए क्या अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स हैं, इन चीजों को भी हमने मद्देनजर रखना है। और ये सब कुछ तभी मद्देनजर रखा जा सकता है जब आपको इस बात का अंदाजा हो कि आप फ्यूचर में एक्चुअली क्वालिटेटिवली और क्वांटिटेटिवली करना क्या चाहते हो। फिफ्थ पॉइंट में वो बात कर रहा है कि व्हाट शुड द कंपनीज बिजनेस मेकअप लुक लाइक इन नेक्स्ट 5 years। तो आपका जो टाइम होराइजन हो, अकॉर्डिंग टू योर ऑथर, वो कम अज कम 5 साल का अरसा वो होना चाहिए, ताकि आप अपनी प्लानिंग को ज्यादा कंक्रीट ग्राउंड्स के ऊपर वो एस्टेब्लिश कर सको, और आप ये देख सको कि फ्यूचर की प्रोग्रेस जो है वो मुझे 1 साल के लिए तो नहीं करनी है, तो एक लंबे अरसे के लिए, जिसके लिए हम एक एक्सप्रेशन यूज करते हैं लॉन्ग टर्म सर्वाइवल एंड अबव एवरेज रिटर्न, इसको आप कैसे इंश्योर करोगे। सिक्स पॉइंट में वो बात कर रहा है कि व्हाट काइंड ऑफ कंपनी शुड वी बी ट्राइंग टू बिकम। सो आप एक क्रिएटिव इनोवेटिव कॉन्टेक्स्ट में डेवलप करना चाहते हो, आप मार्केट लीडर बनना चाहते हो, आप कॉस्ट को मैक्सिमम लेवल्स पर रिड्यूस करना चाहते हो, ऑप्टिमाइज करना चाहते हो, आप अपने प्रोडक्ट्स की क्वालिटी बेहतर से बेहतर करना चाहते हो, आप कस्टमर्स फर्स्ट चॉइस वो बनना चाह रहे हो, तो इन तमाम हवालों से आप अपने आप को किस तरीके से फ्यूचर में पोर्ट्रे करोगे, ये तमाम वो क्वेश्चंस हैं जो स्ट्रेटेजिक विजन स्टेटमेंट डेवलप करते वक्त आपको सोचने चाहिए। अब कुछ एग्जांपल्स हम देखते हैं विजन स्टेटमेंट की। ओके डियर, विजन स्टेटमेंट एग्जांपल्स अब हम कुछ डिस्कस कर रहे हैं। विजन स्टेटमेंट में कुछ एग्जांपल्स जो आपके ऑथर ने मेंशन की हुई हैं, उसमें से आई बिलीव के कुछ पॉपुलर कंपनीज मैंने हाईलाइट की हुई हैं ऑन द स्लाइड आपके लिए। सबसे पहले पेप्सिको के विजन स्टेटमेंट को हम देखते हैं। इट सेज दैट पेप्सिको'स रिस्पॉन्सिबिलिटी is to continually improve all aspects of the world in which we operate, environment, social, economic, creating a better tomorrow than today. So that is what PepsiCo has thought about the future. Ab is statement ke upar author ka ek comment hai, jo Fred R. David ki book se maine isko pick kiya. So Fred R. David iske upar ek comment kar raha hai, कि स्टेटमेंट इज टू वेग, इट शुड रिवील बेवरेज एंड फूड बिजनेस। आपको पता है कि पेप्सिको
इनके दो मेन बिजनेसेस हैं, बेवरेजेस एंड फूड, स्नैक फूड्स पर्टिकुलरली. सो बेवरेजेस में आपकी जो पेप्सी कोला है, टीम है, इस तरह डिफरेंट उसके ब्रांड्स हैं. और फूड स्नैक्स में पेप्सी इज डीलिंग विद लाइक लेज, उसके अंदर जो स्नैक फूड्स आप यूज करते हो. इसके अलावा इसके कुछ सिस्टर कंसर्न्स थे जिसमें के केएफसी, पिज्जा हट, टकोबल, सो ये डिफरेंट उसके जो फूड चेन्स थे ये भी पेप्सी के साथ एसोसिएटेड थे. लेकिन उसके जो बेवरेजेस और फूड का जो बिजनेस है वो इस स्टेटमेंट में कहीं पर भी वाजिया नहीं हो रहा. अब इस स्टेटमेंट को एक दफा फिर हम देखते हैं कि पेप्सिको's रिस्पॉन्सिबिलिटी इज टू कंटिन्यूअली इंप्रूव ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ वर्ल्ड इन विच वी ऑपरेट, एनवायरमेंट, सोशल, इकोनॉमिक, क्रिएटिंग अ बेटर टुमारो देन टुडे. इस पूरी स्टेटमेंट में कहीं पर भी कोई जिक्र ना बेवरेज का हो रहा है ना फूड का हो रहा है. और एक जनरली पर्सन वुड नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड दैट व्हाट एग्जैक्टली पेप्सी इज ट्राइंग टू बिकम इन द फ्यूचर. नेक्स्ट पॉइंट देखिए, डेल्स विजन इज टू क्रिएट अ कंपनी कल्चर वेयर एनवायरमेंटल एक्सीलेंस इज सेकेंड नेचर. अगेन ऑथर का कमेंट है स्टेटमेंट के ऊपर कि स्टेटमेंट इज टू वेग, कुछ भी बात क्लियर नहीं हुई. इट शुड रिवील कंप्यूटर बिजनेस इन सम मैनर. द वर्ड एनवायरमेंटल इज जनरली यूज टू रेफर टू नेचुरल एनवायरमेंट, सो इज अनक्लियर इन इट्स यूज हेयर. ओके, बड़ा ऑब्वियस सा एक्सप्रेशन है ऑथर का कि इस स्टेटमेंट से, स्टेटमेंट को फिर से देखिए, यह डेल विजन की मैं बात कर रहा हूं. डेल्स विजन इज टू क्रिएट अ कंपनी कल्चर वेयर एनवायरमेंटल एक्सीलेंस इज सेकेंड नेचर. ठीक है, तो इस स्टेटमेंट में कुछ क्लियर नहीं हो रहा कि वट कंपनी इज एग्जैक्टली ट्राइंग टू बिकम इन द फ्यूचर. अगर आप लोगों के कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज जूम ग्रुप चैट में वो पूछ लीजिए. इसी तरह अनदर ऑर्गेनाइजेशन जिसके बारे में आई होप के यू नो अबाउट एंड यू माइट हैव यूज्ड इट्स प्रोडक्ट्स, उस ऑर्गेनाइजेशन को हम स्टडी करते हैं, उसके विजन स्टेटमेंट को. स्लाइड पे सबसे नीचे की तरफ देखिएगा, प्रॉक्टर एंड गैम्बल विजन इज टू बी and be organized as the best consumer products company in the world. Again, author ka comment ye hai that this statement is too vague and readability is not that good. Theek hai, statement mein confusion jo hai wo hame nazar aa raha hai. Choice of words jo hai usse clarity create nahi ho rahi ki what type of consumer products the company is offering और फ्यूचर में ये अपने आप को एक्चुअली डेवलप करना कैसे चाहते हैं. ठीक है, दोबारा से देखिए, प्रॉक्टर एंड गैम्बल्स विजन इज टू बी एंड बी ऑर्गेनाइज्ड एज द बेस्ट कंज्यूमर प्रोडक्ट्स कंपनी इन द वर्ल्ड. अब मिशन और विजन स्टेटमेंट के बारे में एक बात याद रखिएगा कि इट इज नॉट जस्ट अ कॉम्बिनेशन ऑफ हाई फाइव वर्ड्स, उसके अंदर क्लैरिटी ऑफ फ्यूचर प्लानिंग का होना वो बहुत जरूरी है. अदरवाइज वो सिर्फ एक खानापूरी की शक्ल इख्तियार कर लेगी और आप खुद भी उससे कंफ्यूज हो सकते हो कि व्हाट एग्जैक्टली यू वांटेड टू डू इन द फ्यूचर. अब व्हाई इज अ स्ट्रेटेजिक विजन इंपॉर्टेंट, इन सब चीजों को इतना टेक्निकली एस्टैब्लिश करने की जरूरत क्या है. और अभी हमने जैसे देखा कि बिग मल्टीनेशनल्स, उनके भी विजन स्टेटमेंट्स जो हैं उसमें भी इंप्रूवमेंट का चांस मौजूद है. सो ये बात याद रखिएगा कि विजन स्टेटमेंट, मिशन स्टेटमेंट, आप इसको रिवाइज कर भी सकते हो, लेकिन जितनी ज्यादा रिविजन्स आप लेकर आओगे उतनी आपकी प्लानिंग वो वीक होगी, बिकॉज दैट मीन्स कि आपके पास क्लैरिटी ऑफ थॉट फॉर द फ्यूचर वो नहीं है. So why is a strategic vision important? इस बात पर आप कुछ बहस करते हैं. It says that a managerial imperative exists to look beyond today
एंड थिंक स्ट्रेटेजिकली अबाउट, ठीक है, एक मैनेजर का ये एक लाजमा मलजूम अमर है कि वो सिर्फ आज की नहीं सोचे, वो फ्यूचरिस्टिक होकर सोचे, वो आइंदा आने वाले दिनों, आइंदा आने वाले सालों के बारे में सोचे, और पर्टिकुलरली उसको किन चीजों के बारे में अपना एनालिसिस स्ट्रांग रखना चाहिए, उनके बारे में वो बात कर रहे हैं. नंबर वन, इंपैक्ट ऑफ न्यू टेक्नोलॉजीज, कि आने वाले दिनों में जो नई टेक्नोलॉजीज हैं, द सेट ऑफ टूल्स एंड टेक्निक्स हैं, वो किस तरीके से हमारी इंडस्ट्री को, हमारे बिजनेस को इफेक्ट करने वाले हैं. जैसे अब से कुछ साल पहले ही बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस जो थी, दे वर नॉट मच ओरिएंटेड विद ऑनलाइन बिजनेस, लेकिन इंटरनेट के फैलने से, कनेक्टिविटी के बढ़ने से, लोगों की अफोर्डेबिलिटी डेवलप होने से, बहुत से बिजनेसेस जिन्होंने कभी नहीं सोचा था कि वो ऑनलाइन ऑपरेट करेंगे, दे ऑल्सो हैव गॉट देयर ओन वेबसाइट्स, दे आर ऑल्सो हैविंग मोबाइल एप्स. तो एक ट्रेंड बदल गया, एक मार्केट, पूरा सिचुएशन जो है वो हमारे लिए चेंज हो गया. सो नई टेक्नोलॉजीज का जो इम्पैक्ट होगा हमारी इंडस्ट्री के ऊपर, हमारे बिजनेस के ऊपर, उन सब चीजों को हमें सोचना है. नंबर टू, हाउ कस्टमर नीड्स एंड एक्सपेक्टेशंस आर चेंजिंग, इस चीज के बारे में हमें बहुत क्लियर होना चाहिए, बिकॉज ऑब्वियसली हमारी प्रोडक्ट्स जो है अदरवाइज ऑर्थोडॉक्स हो जाएंगी, हमारी प्रोडक्ट्स जो है वो आउटडेटेड हो जाएंगी, हमारी प्रोडक्ट्स कस्टमर डिमांड नहीं करेगा अगर हमने कस्टमर के बदलते हुए तकाजों के मुताबिक अपने आप को अपडेट और अपग्रेड ना किया. फॉर एग्जाम्पल, अब से कुछ अर्सा पहले तक आपके जो फैंस थे, दे वर नॉट रिमोट कंट्रोल, ओके, वो ट्रेडिशनली स्विच से ऑन होते थे, स्विच से ऑफ होते थे, ट्रेडिशनल से रेगुलेटर उनके साथ अटैच होता था. लेकिन वक्त के साथ साथ जब कस्टमर ने ईज लविंग एटीट्यूड अडॉप्ट करना शुरू कर दिया, सो दे नीड टू हैव द फैंस नाउ विद अ रिमोट कंट्रोल, ओके. सो इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं जो कस्टमर, चूंकि उसकी ओरिएंटेशन बढ़ रही है, उसका नॉलेज अबाउट इंडस्ट्री बढ़ रहा है, उसके पास ज्यादा ऑप्शंस अवेलेबल हो रही हैं, तो उसी के साथ साथ कस्टमर की जो नीड्स वांट्स हैं, उसके जो सोच के अंदाज हैं, वो भी तब्दील हो रहे हैं. और अगर उन तब्दीलियों के मुताबिक कंपनीज अपने आप को अपडेट और अपग्रेड नहीं करेंगी, उन कंसर्न्स को कंपनीज अपने जहन में नहीं रखेंगी, तो ऑब्वियसली जो दूसरे कंपेटिटर्स होंगे, जो कस्टमर ओरिएंटेड ज्यादा होंगे, जो कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट कर रहे होंगे, वो लोग मार्केट में आगे निकल जाएंगे. इसके बाद अपने विजन स्टेटमेंट के हवाले से एक मैनेजर को और क्या चीज सोचनी है, दैट व्हाट इट विल टेक टू आउटरन कंपेटिटर्स, कि मार्केट का जो कंपटीशन है, मार्केट में जो एक वॉर एनवायरनमेंट क्रिएट हुई हुई है, उसमें मैं कैसे जीत सकता हूं, अपने कंपेटिटर से कैसे आगे निकल सकता हूं, और कंपेटिटर से आगे हम क्यों निकलना चाह रहे हैं, उसके रीजन हमारे लिए ऑब्वियसली ये है कि हम अपने सर्वाइवल को इंश्योर करना चाहते हैं और अपने लॉन्ग टर्म अबव एवरेज रिटर्न को वो इंश्योर करना चाहते हैं. तो अब आपको कौन से वेपन्स ऑफ राइवलरी यूज करने हैं कंपेटिटर से कंपीट करने के लिए, ये सब चीजें आपके जहन में होनी चाहिए व्हेन यू आर डेवलपिंग योर विजन स्टेटमेंट. सो विच प्रॉमिसिंग मार्केट अपॉर्चुनिटीज ऑट टू बी एग्रेसिवली परस्यूड, that is something which is again supposedly very important for you to understand. Then external and internal factors driving what a company needs to do to prepare for the future. ab ye jo aapke external and internal factors hain, ye tamam wo stimulus hain jo ke aapki organization ko affect kar rahe hain. ye stimulus organization se outside industrial bhi ho sakte hain, ye stimulus organization ke internal bhi ho sakte hain. फॉर एग्जाम्पल, आपने अपनी अनकंट्रोलेबल कॉस्ट होने की वजह से डाउनसाइजिंग का फैसला कर लिया, आपने गोल्डन शेक हैंड का फैसला कर लिया, जिसको एक्चुअली हम बिजनेस टर्म्स में वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम कहते हैं, या आपकी कंपनी के अंदर टर्नओवर बढ़ गया, आपके प्रॉफिट्स ज्यादा या कम हो गए. बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि ड्राइविंग फोर्सेस के तौर पर आपके फ्यूचर को अनसर्टन बना सकते हैं. So, जब कभी भी आप अपने विजन स्टेटमेंट के बारे में सोचो, तो ये तमाम चीजें आपके जहन में वो होनी चाहिए. अब यहां पर एक और बात जहन में रखिएगा कि ये जरूरी नहीं है कि ऑर्गेनाइजेशन के पास जब तक एक रिटन विजन स्टेटमेंट नहीं होगी, तो उस ऑर्गेनाइजेशन के पास कोई विजन नहीं है. हम चूंकि बेसिकली एक इनफॉर्मल सेक्टर में ऑपरेट करते हैं,
यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन बहुत कम की जाती हैं, तो एंटरप्रेन्योरल वेंचर्स के अंदर, स्मॉल ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर, सोल प्रोप्रायटर बिजनेस के अंदर लोगों के पास उतनी फॉर्मेलिटीज को फॉलोअप करने का या वक्त नहीं होता, या वो इल्म नहीं रखते कि इन काम को, इस काम को हम फॉर्मली टेक्निकली कैसे कर सकते हैं। लेकिन इसका यह मतलब हरगिज नहीं समझिएगा कि उनके पास विजन स्टेटमेंट नहीं है। तो विजन स्टेटमेंट वुड ऑलवेज बी देयर इन देयर टैसिट नॉलेज, ओके, लेकिन कभी उन्होंने एक्सप्लिसिटली उसको ना डिस्कस किया है ना लिखा है। लेकिन जब हम इन चीजों को फॉर्मली स्टडी करते हैं तो हमारी रिक्वायरमेंट ये बनती है कि हम उस टैसिट नॉलेज को एक्सप्लिसिट नॉलेज में कन्वर्ट कर सकें, ताकि नॉलेज प्रिजर्व हो सके वक्त के साथ। हम नॉलेज को लूज नहीं करना चाहते हैं। सो फोर्थ पॉइंट मैं आपको दोबारा वाजिया कर रहा हूं कि विच प्रोमिसिंग मार्केट अपॉर्चुनिटीज ऑट टू बी एग्रेसिवली परस्यूड। कि मार्केट में जब आपने कंप्लीट मार्केट का ऑडिट किया तो आपको मैंने बताया था कि एक्सटर्नल मार्केट के ऑडिट से यू गेट अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स। अब आपने देखा कि मार्केट में कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है। फॉर एग्जाम्पल कंपिटिशन वो कम हो रहा है, फॉर एग्जाम्पल कस्टमर की नीड डिमांड वो बढ़ रही है, फॉर एग्जाम्पल गवर्नमेंट ने इंडस्ट्री को प्रोग्रेस करने के लिए कुछ सब्सिडीज अनाउंस की हुई है। सो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मार्केट में प्रिवेल कर रही हैं, और आपको ये देखना है अपने कॉन्टेक्स्ट में कि हम उन अपॉर्चुनिटीज को कैसे अवेल कर सकते हैं, ताकि हम अपनी फ्यूचर प्रोग्रेस को कंफर्टेबल, स्मूथ, प्रॉफिटेबल वो बना सकें। सो जब आप विजन स्टेटमेंट डेवलप कर रहे हो तो उसके तीन एलिमेंट्स वो हमें जहन में रखने जरूरी हैं। सबसे पहला एलिमेंट ये है कि आप अपने विजन को, जो भी आप एक स्टेटमेंट बनाओगे, आप उसको कम्युनिकेट करो इन द क्लियर एंड एक्साइटिंग मैनर, कि उसमें जोशो जज्बा, उसमें एंथुजियाज्म, उसमें ऑर्गेनाइजेशन के साथ वाबस्तगी, उसमें श्योरिटी के लॉन्ग टर्म हम प्रोग्रेस की तरफ जाएंगे, ये सब चीजें मौजूद हों, और उस स्टेटमेंट को बड़े एनर्जेटिक अंदाज में अपने तमाम लोगों के साथ आप कम्युनिकेट करें, ओरली भी और रिटन फॉर्म में भी, ताकि दे शुड ऑल्सो बी क्लियर इन देयर माइंड, एक क्लैरिटी ऑफ थॉट जनरेट हो सके कि हम फ्यूचर में क्या करना चाहते हैं। अब सेकंड स्टेप, जब हमने उसको कम्युनिकेट करना है, उसके साथ दूसरी बात याद रखिएगा कि आपको एक ऐसा विजन डेवलप करना है जिसमें के एक कोर्स ऑफ एक्शन, एक कोर्स टू परस्यू, एक रोड मैप वो नजर आ रही हो कि अगले एक साल में, पांच साल में, दस साल में हम किस तरीके से डेवलप करेंगे। कोई ना कोई उसमें ऐसा हिंट मौजूद हो जिससे कि यह नजर लगाया जा सके कि आप जो एक्साइटमेंट क्रिएट कर रहे हो, उस एक्साइटमेंट के तहत हमें करना क्या होगा। और इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है, विजन स्टेटमेंट का जो स्टार्टिंग पॉइंट है, अकॉर्डिंग टू द स्लाइड, वो कहते हैं कि दैट इज योर मिशन स्टेटमेंट, ओके, बिकॉज मिशन टॉक्स अबाउट द प्रेजेंट। जब तक लोगों को उनका हाल क्लियर नहीं होगा, उस वक्त तक वो मुस्तकबिल के बारे में ज्यादा सोच नहीं रख पाएंगे। तो आपको विजन स्टेटमेंट के साथ मिशन स्टेटमेंट को भी ऑब्वियसली एस्टैब्लिश करना है, ताकि लोग जान सकें कि आपका रीजन फॉर एग्जिस्टेंस, आपका पर्पस ऑफ बीइंग वो है क्या, आप कौन है, आपके प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज क्या हैं, और आप फ्यूचर में किन मार्केट्स को सर्व करना चाहते हो। सो ये सब चीजें आपको मिशन स्टेटमेंट में वो वाजिया करनी चाहिए। मिशन एंड विजन स्टेटमेंट से जो पैगाम पहुंचाना मकसद है हमारा, वो ये है कि ऑर्गेनाइजेशन की एग्जिस्टेंस और ऑर्गेनाइजेशन की डेवलपमेंट, इन दो चीजों को हम लोगों के माइंड्स में पोजीशन कर सकें। जिस तरीके से आप लोग मार्केटिंग में प्रोडक्ट्स के हवाले से कॉन्सेप्ट पढ़ते हो, नोन एज
वैल्यू प्रोपोजिशन. अब वैल्यू प्रोपोजिशन का मतलब होता है कि आपका ब्रांड, आपकी प्रोडक्ट, आपकी सर्विस वो कस्टमर के जहन में किस तरीके से पोजिशन है. बिल्कुल इसी तरह अगर हम एक ऑर्गेनाइजेशन की वैल्यू प्रोपोजिशन करें तो ऑर्गेनाइजेशन का इंप्रेशन इन द माइंड्स ऑफ नॉट जस्ट कस्टमर्स, इन द माइंड्स ऑफ ऑल द स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व्ड, वो क्या है. तो दैट इज द मेन मैसेज, दैट इज द पैगाम जो हम लोगों के जहनों तक पहुंचाना चाहते हैं. सो आई कैन कंफर्टेबली से कि मिशन एंड विजन स्टेटमेंट्स आर जस्ट लाइक योर वैल्यू प्रोपोजिशन स्टेटमेंट्स, जो कि आपकी कंपनी की पोजीशनिंग कर रही होंगी तमाम स्टेक होल्डर्स के माइंड में. और इसके बाद अगला स्टेप क्या होगा कि हम उन तमाम स्टेक होल्डर्स को फिर अपनी ऑर्गेनाइजेशन के साथ पॉजिटिवली प्रॉफिटेबली एंगेज करवाना चाहते हैं, हम उनके साथ एक रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करना चाहते हैं ताकि हम हमारे जो दो मकासद हैं मेन, लॉन्ग टर्म सर्वाइवल और अबव एवरेज रिटर्न, इन दोनों चीजों को इंश्योर कर सकें. शेयर होल्डर के राइट्स हम उनको पूरा कर सकें, हम ऑर्गेनाइजेशन को प्रॉफिटेबिलिटी, प्रोडक्टिविटी और सेटिस्फेक्शन के हवाले से एक प्रोग्रेसिव ऑर्गेनाइजेशन वो बना सकें, हम ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंशियल रिटर्न्स को इंश्योर कर सकें. तो ये तमाम हमारे पास मकासद हैं जिसके लिए हम इन दो स्टेटमेंट्स का सहारा एज ए स्टार्टिंग पॉइंट इन स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट वो लेते हैं. अब विजन स्टेटमेंट के लिए एक और एक्सप्रेशन यूज किया जाता है विच इज नोन एज स्ट्रेटेजिक इंटेंट. नाउ दिस पर्टिकुलर वर्ड विच इज इंटेंट इज ड्राइव फ्रॉम एक्सप्रेशन इंटेंशन. ठीक है, मींस आपका इरादा, आपका स्ट्रेटेजिक इंटेंट क्या है, आपका फ्यूचर का इरादा क्या है. सो दैट इज अनदर एक्सप्रेशन यूज्ड फॉर स्ट्रेटेजिक विजन. और स्ट्रेटेजिक इंटेंट को माइकल ए हिट अपनी बुक में लिखता है कि दैट इज लाइक विनिंग कंपेटिटिव बैटल्स. ठीक है, तो ऑब्वियसली जो विनिंग का वर्ड हम यूज कर रहे हैं इट इज फॉर द फ्यूचर. ओके, सो विनिंग कंपेटिटिव बैटल्स थ्रू डिसाइडिंग, इस बात का फैसला करते हो स्ट्रेटेजिक इंटेंट में how to leverage internal resources, capabilities and core competencies. ke hum apne internal factors ko jisme ke aapke tangible intangible resources hain, aapki capabilities hain, aapki core competencies hain, aap in tamam cheezon ko kaise use karoge future ki battles ko, future ki jangon ko jeetne ke liye. Okay, to uska jo aap ek statement banaoge that would be known as strategic intent slash it can be also known as strategic vision. ab isse phir agla step kya hai, jab aapne strategic intent apna develop kar liya to then you need to talk about strategic mission as well. ke is waqt aapki current situation kya hai, iska wazeh hona bhi bahut zaruri hai taaki aap future ki planning ko zyada concrete grounds ke upar establish wo kar sako. So the strategic mission would be an application of strategic intent in terms of products to be offered and markets to be served. So aapki is waqt product market kya hai, us product market combination ko hame clear karna bahut zaruri hai. Yahan par ek aur behas zehen mein rakhiyega aur wo behas ye shuru ho jati hai ki pehle aapne mission statement banana hai ki vision statement banana hai. मैं आपको स्ट्रॉन्गली रिकमेंड करूंगा कि इस बहस से इज्तनाब कीजिएगा, बिकॉज इट इज नॉट द डिस्कशन कि विच स्टेटमेंट नीड्स टू बी डेवलप्ड फर्स्ट. द बेसिक थिंग इज कि दीज टू स्टेटमेंट्स आर ऑलवेज गोइंग टू कॉम्प्लीमेंट वन अनदर. ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री स्टेटमेंट्स हैं, स्ट्रेटेजिक इंटेंट एंड स्ट्रेटेजिक मिशन. सो विच कम्स फर्स्ट, दैट इज नॉट अवर टॉक. यहां पर हमारा फर्स्ट रूम मीटिंग का टाइम वो खत्म हो रहा है, आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होती है सेकंड जूम मीटिंग में. आई विल बी सेंडिंग यू द मीटिंग लिंक शॉर्टली.